यहाँ मेरे पास एक फैनस फ़िलिप्स की एक एलईडी आई है जिसमें टीवी ओके है, पिक्चर क्वालिटी ठीक है, लेकिन इसमें साउंड की प्रॉब्लम है। साउंड बिल्कुल नहीं आ रही। वॉल्यूम देख सकते हैं आप, फुल है। डिश की वॉल्यूम भी मैंने फुल रगड़ रखी है, लेकिन आवाज़ नहीं आ रही। चलिए इसको चेक करते हैं। मैंने इसको पहले से अनस्क्रू करके रखा हुआ है। सेट को बंद कर ले। यहाँ आईसी मिसिंग है। यहाँ पे ऑडियो, ये ऑडियो का आईसी है, यहाँ पे ऑडियो का आईसी है, लेकिन ये यहाँ पे कंपनी ने सर्किट नहीं बनाया हुआ और यहाँ पे आईसी मिसिंग है। यहाँ पे काली हो रखी है। मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, यहाँ पे आईसी नहीं है। ये यहाँ से काली हो गई है। मतलब इसका मतलब है कि आईसी फट गई होगी, उसकी वजह से किसी ने इसको बाहर निकाल दिया, लेकिन अभी ऑडियो काम नहीं कर रही। तो इसके लिए हमें एक अलग से इस साउंड के लिए साउंड सिस्टम लगाना पड़ेगा। चलिए मैं आपको बताता हूँ कि इसमें साउंड प्लेट कैसे लग सकती है। यहाँ मेरे पास एक साउंड ड्राइवर है। इस पर लिखा हुआ है 5 वोल्ट सप्लाई। इसको सिर्फ 5 वोल्ट सप्लाई देनी है। इसको एडजस्ट कर देता हूँ। इसको यहाँ पे सिर्फ 5 वोल्ट सप्लाई देनी है। और ये ऑडियो इनपुट के लिए आप देख सकते हैं, एल मतलब है लेफ़्ट, लेफ़्ट ऑडियो सिग्नल इनपुट। ये ग्राउंड के लिए है और ये राइट ऑडियो लेफ़्ट। ये एल आउट लिखा हुआ है और आर आउट लिखा हुआ है। ये स्पीकर्स को आउट सिग्नल देने के लिए है। चलिए इसको वायरिंग कर लेते हैं पहले। यहाँ पे मैं पहले आप लंबी वायर लगा के इनको आपको दिखा रहा हूँ, ताकि बाद में आपको गलती ना लगे। अलग अलग वायर्स को यूज़ कर रहा हूँ मैं। लीजिए, वायरिंग के साथ ये बोर्ड तैयार है। मैंने इसको अलग अलग कलर की वायरिंग कर दिया ताकि आपको कोई गलती ना लगे, आसानी से समझ आ सके। ये 5 वोल्ट के लिए मैंने यहाँ पे 2 तार लगा दी है। ये नेगेटिव और पॉजिटिव के लिए। ये ऑडियो इनपुट के लिए मैंने ऑरेंज को ऑरेंज के साथ लेफ़्ट राइट को कॉमन कर दिया और सेंटर में इसको ऑडियो इनपुट दे दिया अर्थ के लिए। ये स्पीकर्स के लिए 2 ऑप्शंस है अलग से। मैंने ऑडियो लेफ़्ट राइट इसलिए यूज़ नहीं कर रहा ताकि कहीं अगर किसी सिग्नल से प्रॉब्लम मेरे को आईसी के इनपुट देनी है तो उसके लिए मेरे को लेफ़्ट राइट की प्रॉब्लम ना आए। चलो देखते हैं अब इसको लगाएंगे कैसे। चलिए शुरू करते हैं। पहले हम इसे सप्लाई देंगे, 5 वोल्ट की सप्लाई। मीटर से हम पहले इसकी सप्लाई चेक कर लेंगे। सेट को ऑन कर रहे हैं। लीजिए, यहाँ से ग्राउंड ले लिया और यहाँ पे हम वोल्टेज चेक कर रहे हैं। ये लीजिए, यहाँ पे 5 वोल्ट लिखा हुआ है। यहाँ पे 5 वोल्ट पे मैंने चेक किया, ये वोल्टेज 0 हुआ। अभी सेट हमारा ऑन नहीं हुआ। अभी ये स्टैंड बाई में है। अब चेक करते हैं। ये बैकलाइट जग गई है। 5 वोल्ट, ये देखिए 5 वोल्ट आ रहे हैं। 5.22 वोल्टेज है। ये सही वोल्टेज है। हमें सप्लाई ये 12 वोल्ट या 5 वोल्ट से ज़्यादा नहीं देनी है। चलिए पहले इसको वायरिंग कर लेते हैं।
सेट को बंद कर लेंगे पहले, ताकि कहीं कुछ शॉर्ट सर्किट ना हो। यहाँ पे ये ग्राउंड है, ग्राउंड कहीं से भी ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि यहीं से लेनी है, ग्राउंड कहीं से भी ले सकते हैं। मैं आपको सिर्फ एग्जांपल के लिए बता रहा हूँ। ये लीजिए, यहाँ पे ग्राउंड आ गया, अर्थ हो गई। मैं मीटर को यहाँ से हटा दूँ, इसकी ज़रूरत नहीं है फिलहाल। पहले हम स्पीकर्स की वायर को अटैच कर लेंगे। ये इसका स्पीकर का जैक है, इसको रिमूव कर रहे हैं यहाँ से। मैं चेकिंग के लिए फ़िलहाल आपको ऐसी वायरिंग फंसा के फिर बता रहा हूँ। ये लीजिए, ये आ गई ऑडियो लेफ्ट और ये रही ऑडियो राइट। ऑडियो राइट के लिए मैंने यहाँ पे लिया, ये कहीं पे भी लग सकते हैं, इनके लिए कुछ ज़रूरी नहीं है कि आपको लेफ़्ट राइट में ही लगाना है। ये हमारा हो गया। उसके बाद हमारा बचा सिर्फ ये दो तारें, ये इनपुट सिग्नल के लिए है। हम हर ग्रीन जो है हमारी वो ग्राउंड है, इसको मैं ग्राउंड के लिए लगा रहा हूँ। यहाँ पे मैंने कलर के हिसाब से ही वायरिंग यूज़ की है ताकि आपको गलती ना लगे। ये हमने ग्राउंड दे दी, यहाँ पे भी ये हम दोनों सेम पे जगह पे भी लगा सकते हैं। अब हमें सिग्नल ढूंढना पड़ेगा कि यहाँ पे हमारी ऑडियो आ रही है, आईसी से डायरेक्ट ऑडियो निकल के हमें यहाँ पे सिग्नल देना, ताकि कम्प्लीटली ऑडियो जो है सभी सिस्टम में चल सके, पेन ड्राइव वगैरह में चल सके, और ऑडियो वीडियो के थ्रू भी हम आवाज़ चेक करें तो वहाँ पे चल सके। मैंने पहले से यहाँ पे सिग्नल ढूंढ के रखा हुआ है, ये यहाँ पे आ रहा है, ये R553 नंबर पे है, रजिस्टर्स लगी हुई है। यहाँ पे मैं कनेक्शन कर रहा हूँ इसको, बहुत ध्यान से करना है। यहाँ पे बहुत बड़ी कंपोनेंट्स लगे हुए हैं, कोई गलत कंपोनेंट निकलना नहीं चाहिए। ये लीजिए, ये हो गया। बहुत ध्यान से सोल्डरिंग करनी है। यहाँ पे कंपोनेंट जो है बहुत छोटे हैं, तो आराम से सोल्डरिंग आयरन के साथ निकल सकते हैं, हमें उन्हें नहीं निकालना। ये लीजिए, ये हमारी वायरिंग होगी। हमारी सारी वायरिंग हो चुकी है। चलिए अब इसे चेक कर लेते हैं। चेक करने के लिए पहले हमें सेट को प्लग करना पड़ेगा। सेट को ऑन कर लेते हैं। ये इनपुट सिग्नल आ गया। शायद गलत लग गया। ये स्पीकर्स का ऑन कर रहे हैं। सेट को उलट लेते हैं। अब नासिर के हाथी याकूब को मल्हारी हराएगा, ताकत को तेजी हराएगी। अब मुझे बदला लेने से कोई नहीं रोक सकता। हमारी ऑडियो काम कर रही है, चुप, बिल्कुल सही से काम कर रही है। इधर आ। पहले सेट को बंद कर दो, सेट को उलट रहा हूँ फिर से। अब हमें जो वायरिंग हमने लूजली की थी, अभी इसके हम छोटी वायर्स लगा के अंदर फिट कर